Hello, my dear students of Growing Soul Kids Gurukul. Hope you all are doing well and safe at your home. My dear students, so it's time for our class. All of you get ready for your studies. Our today's schedule: class prep 2, subject English, topic sound of letters and alphabets. Good morning, my dear students. How are you? Good. I am also fine. So, my dear students, कैसी रही रक्षाबंधन आपकी? अच्छी? गुड. राखी बांधी अपनी बहनों ने अपने भाइयों को? यस. क्या क्या गिफ्ट मिला आप लोगों को? अरे वाह, इतने सारे गिफ्ट मिले. मुझे भी बहुत अच्छे अच्छे गिफ्ट मिले. मुझे भी मेरे भैया ने बहुत अच्छा गिफ्ट दिया था. यस. चलिए अब अपनी पढ़ाई स्टार्ट करें बेटा. नाउ दिस इज स्टडी टाइम ना. यस. चलिए तो बेटा आज मैं आपको क्या पढ़ाऊंगी आपकी इंग्लिश की बुक में से. ओके फटाफट से अपनी इंग्लिश की बुक निकाल लीजिए. टेक आउट योर इंग्लिश बुक. यस. गुड. पेज नंबर 3. अपनी इंग्लिश की बुक में पेज नंबर 3 निकाल लीजिए. अल्फाबेट्स. ओके अब स्टार्ट करें. वैसे तो आप सबको आते हैं बेटा अल्फाबेट्स, पर फिर भी हम लोग दोबारा से करते हैं. ओके चलिए. ए फॉर एलिगेटर, बी फॉर बी, सी फॉर कैट, यस, डी फॉर डक, वेरी गुड, ई फॉर ईगल, यस, F for flamingo, yes. G for goose, yes. H for hippopotamus, very good. I for ice cream, yes. J for jellyfish, K for kite, very good. L for lion, very good. M for मेकॉक. ये पता पैरट जैसा होता है बेटा, ये एक तरीके का तोता होता है. ओके. N for नेस्ट, वेरी गुड. O for ऑक्टोपस, यस. P for पेंगुइन, वेरी गुड. Q for क्वीन. R for राइनोसेरिस, इसको गैंडा बोलते हैं हिंदी में. ओके बेटा. एस फॉर शेप, वेरी गुड. टी फॉर टर्टल, यस. यू फॉर अम्ब्रेला. वी फॉर वल्चर, ये क्या होता है बेटा? इसको गिद्ध बोलते हैं हिंदी में. डब्ल्यू फॉर वेल, यस. X for Xmas tree, very good. Y for yak, Z for zebra. ये बेटा अब नेक्स्ट पेज पे आ जाइए. पेज नंबर 6. साउंड ऑफ लेटर्स phonics. Every letter in English alphabet has its own sound. इंग्लिश के जितने भी अल्फाबेट्स होते हैं बेटा, उन सबका एक अपना साउंड होता है. ओके. वी कॉल्ड इट फोनिक्स. उसको हम क्या बोलते हैं? फोनिक. ओके बेटा. लर्निंग दिस साउंड इज एसेंशियल फॉर करेक्ट प्रेजेंटेशन ऑफ द वर्ड एज वेल एज फॉर प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग ऑफ स्पोकन इंग्लिश. ओके. मीन्स बेटा इसका मतलब क्या हुआ? सही से इंग्लिश बोलने के लिए और समझने के लिए ये फोनिक साउंड सीखना बहुत जरूरी है. ओके. तो हम लोगों ने कुछ फोनिक साउंड तो सीख लिए हैं पहले से, पर हम उसको दोबारा से रिपीट करते हैं. ठीक है, मेरे साथ साथ बोलिएगा. ए का फोनिक साउंड क्या होता है? ए एज इन एप्पल. बी ब एज इन बेड. मेरे साथ साथ बोलिएगा बेटा. सी का as in cat. Very good.
D, da, as in dog. Very good. E, as in elephant. Very good. F, as in fish. ओके बेटा, F तक हम लोगों ने फोनिक साउंड कर लिए ना. अब आगे बहुत ध्यान से सुनिएगा. G, गा. G का फोनिक साउंड क्या होता है? गा, as in God. H, ha, as in hammer. Good. I, as in igloo. Good. J, ja, as in jail. Good. K, ka, as in kite. Very good. L, la, as in lion. Very good. M, ma, yes, as in moon. Very good. N, na, as in nail. Good. O, as in octopus. Very good. P, pa, as in pen. Q, qua, as in queen. Very good. R, ra, as in rabbit. S, sa, as in sun. Very good. T, ta, yes, as in tin. U, yes, a, as in umbrella. Very good. V, as in violin. Very good. W, as in watch. X, as in X-ray. Yes. Y, ya, as in ya, as in yarn. Z, as in zebra. Very good. ओके बेटा, समझ आया फोनिक साउंड? यस. अब हम लोग क्या करेंगे? अब आपका क्या है? होमवर्क. तो होमवर्क आपका कौन सा है? पेज नंबर 4 एंड पेज नंबर 5. ओके, पेज नंबर 4 एंड पेज नंबर 5 ये आप लोगों का होमवर्क है. कर्सिव लेटर, स्मॉल लेटर, यस, ये आप लोगों का होमवर्क है. ओके, बाय बाय, सी यू नेक्स्ट क्लास. My dear students, hope you enjoyed the class, and now it's time to complete your work. My dear children, in your homework, read and practice sound of letters and complete the given homework in your book. Okay, my dear children, bye bye, take care, see you in the next class with some interesting topic. God bless you.